क्या आपको पता है कि एयरप्लेन्स में वाइट कलर ही क्यों पेंटेड रहता है, ब्लैक या कोई और डार्क कलर क्यों नहीं रहता? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो डार्क कलर का पेंट होता है उसमें पिगमेंट्स ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू वाइट कलर, जिसके वजह से एयरप्लेन्स में वेट बढ़ जाता है लगभग 8 पैसेंजर के जितना। इसलिए एयरप्लेन्स वाइट कलर से ही पुता रहता है।